स्वागत है आपका। अमन भाई कैसे हैं आप? माइक लेकर सही है यार, मस्त है, चल रही है। मतलब ये जो इतना शोर शराबा, मतलब मैं 6 बार आया हूँ स्टेज पे, इनसे बुलवाना पड़ा है। ये आपका नाम लेते ही इतना शोर शराबा क्यों हो रहा है, ये मैं जानना चाहता हूँ। ये आई थिंक सारे वोट को बहुत प्यार करते हैं, तो वोट की वजह से। अब ये पक्का फ्लिपकार्ट के सेलर है ना, ये बोर्ड के कर्मचारी तो नहीं लेके आए हुआ? ये वोट, I hope some of them are vote heads. And I could see some vote products they were wearing, so I felt nice. Good to see you all. But आपका स्वागत है, प्लीज टेक योर सीट्स। मैं बताना चाहूँगा सबको कि as we delve into further discussions, Rakesh ji and Aman ji will bring their unique perspective on the significance of gratifying labels.